चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आज को देखेंगे पत्ते पे कितना अच्छा चित्र बना है। चलिए बांधे क्यों प्रीत की डोरी, रहने दे थोड़ी दूरी। मैं तो भंवरा हूँ सॉरी, कलियों की करता चोरी। बांधे क्यों प्रीत की डोरी, रहने दे थोड़ी दूरी। रहने दे थोड़ी सी दूरी। दोस्तों देखिए कितना अच्छा बना। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों।